Assalamu alaikum, my dear students. I hope all are you fine. Today I am going to study supplications related to Sunnah, which are called मसनून दुआ. बच्चों, आज हम मसनून दुआ पढ़ेंगे. तो आइए चलिए शुरू करते हैं. छींकने पर ये दुआ पढ़े अल्हम्दुलिल्लाह. छींक का जवाब यरहमुकल्लाह. छींक का जवाब सुनने के बाद ये दुआ पढ़े यहदीकुमुल्लाहु वयुस्लिहु बालकुम. ये 3 दुआ आपको याद करना है. ओके.